अच्छा भाई, ये गाड़ी थी और अभी इसकी सिचुएशन ये है और इसको पूरा जो है वो खाली कर दिया है। अब इसकी बॉडी आएगी और जो है वो शेल ले रहे हैं इसका, वो शेल इसके ऊपर हम पूरा चढ़ा देंगे। तो अभी ये सिचुएशन है गाड़ी की। इंजन लगा हुआ है तो मेरे ख्याल से ये इंजन शायद नहीं निकलेगा और बॉडी जो है वो इसकी ये लोग उतारेंगे तो इस तरीके से। बाकी ऑटो लेवल गराज है तो इस पर मोस्टली जो है वो बड़ी गाड़ियों का काम ये लोग करते हैं। सारा 4x4 अपलिफ्ट और ये सारी चीज़ें ये लोग कर रहे हैं।